हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सरकारी एग्जाम यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, मैं एक बार फिर हाजिर हो चुका हूं आप सभी के सामने आपके रेलवे ग्रुप डी एग्जाम 2018 जो कि आपका मोस्ट अवेटिंग टॉपिक है, उससे जुड़ी एक ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ। जी हाँ, तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को इंतजार है आपके रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट का, तो फ्रेंड्स आपको बता दें अब आपके रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट के इंतजार का दी एंड होने वाला है, क्योंकि रिजल्ट डेट कंफर्म हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, जिसकी पूरी जानकारी और पूरी डिटेल हम आपको बताएंगे आज के इस वीडियो में, और बताएंगे कि किस तरीके से आप अपना रेलवे ग्रुप डी एग्जाम रिजल्ट चेक कर सकते हैं सबसे पहले। तो फ्रेंड्स, बिना लेट किए बिना देर किए आइए आगे बढ़ते हैं, आपको लेके चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। लेकिन उससे पहले अगर आपको करना है अपना सरकारी नौकरी का सपना पूरा, तो सरकारी एग्जाम पे डेली करंट अफेयर क्विज की क्लास करना मत भूलिए 1 बजे। जी हाँ, मंडे टू सैटरडे डेली आपकी करंट अफेयर क्विज की क्लास चलती है, जो कि आपके रेलवे, एसएससी, यूपीएससी और कई सारे एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस की अपडेट आपको वहां बताई जाती है। तो फ्रेंड्स, अब आइए आगे बढ़ते हैं और आपको लेके चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो फ्रेंड्स, रिजल्ट डेट कंफर्म बताने के पहले आपको बता दें किस तरीके से आपको अपना रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट चेक करना है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, अपना रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट चेक करने के लिए आपको सबसे पहले अपने ब्राउजर पे sarkari-exam.com ओपन करना है। इसके बाद जब आप नीचे आएंगे तो आपको न्यू अपडेट के सेक्शन में और यहाँ पे एग्जाम रिजल्ट के सेक्शन में लिंक मिल जाएगी रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट की। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट 2019 कमिंग सून। जी हाँ, आप जब इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो इसके बाद आप आ जाएंगे रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट के पेज पे, और जैसा कि आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है रेलवे आरआरबी ग्रुप डी रिजल्ट बहुत ही जल्द होगा जारी। देखिए सबसे पहले sarkari-exam.com पे। जी हाँ दोस्तों, जिस तरीके से आपको आपके रेलवे ग्रुप डी आंसर की अपडेट सबसे पहले मिली थी सरकारी एग्जाम से, तो एक बार फिर से आपको आपके रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट की अपडेट सबसे पहले मिल रही है सरकारी एग्जाम से। और इसी तरीके से जब आपका रिजल्ट आ जाएगा तो इसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाएगी सरकारी एग्जाम से। लेकिन उसके लिए आपको सरकारी एग्जाम का एंड्रॉइड ऐप अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके रखना होगा ताकि अपडेट सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, अब बात करते हैं रिजल्ट की। तो आपको इस पेज पे आने के बाद सबसे नीचे यहाँ पे आना है, जहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में, डाउनलोड रिजल्ट विल बी अवेलेबल सून। और दोस्तों, हम अपने मेन पॉइंट की बात करते हैं, अपने टॉपिक की बात करते हैं, रिजल्ट डेट कंफर्म की। तो दोस्तों, कंफर्म रिजल्ट डेट बताने के लिए, रिजल्ट डेट की कंफर्म जानकारी की अपडेट देने के लिए आपको लेके चलते हैं हम एक खबर की तरफ। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है आरआरबी ग्रुप डी रिजल्ट डेट अगले माह इस समय आएगा रेलवे ग्रुप डी परीक्षा परिणाम। जी हाँ, मतलब आपका रेलवे ग्रुप डी का परीक्षा का जो परिणाम है, जो रिजल्ट है, वो आपके अगले महीने फरवरी के महीने में आने की उम्मीद है। और अब बात कर लेते हैं एग्जैक्ट डेट की। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको बता दें, यहाँ पे लिखा हुआ है आरआरबी ग्रुप डी आंसर की को लेकर आपत्ति दर्ज करवाने की डेडलाइन खत्म होने के बाद फाइनल आंसर की व आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा परिणाम का इंतजार है। जी हाँ, जैसा कि आप सभी को मालूम है, आंसर की अपडेट आप सभी को मिल चुकी थी और अब रिजल्ट का इंतजार है। तो दोस्तों, यहाँ पे एक रेलवे के अधिकारी ने यहाँ पे सूचित किया है कि जैसा कि आप देख सकते हैं, इंडियन एक्सप्रेस.com और एनडीटीवी की खबर के मुताबिक रिजल्ट मध्य फरवरी में जारी किया जा सकता है। जी हाँ, कई दिनों से ये कयास, ये उम्मीद थी कि आपका रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट जो वो 13 फरवरी को आने की उम्मीद है। तो दोस्तों, 13 फरवरी की डेट जो है, हम उसे अभी तक तो हाँ ही मान सकते हैं कि आपका रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट 13 फरवरी तक आ सकता है। तो फ्रेंड्स, आपके रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट की एग्जैक्ट डेट को कंफर्म करने के लिए और कुछ और डिटेल बताने के लिए आपको लेके चलते हैं दूसरी खबर की तरफ। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पे जनसत्ता की एक खबर है, जहाँ पे लिखा हुआ है, नीचे आप देख सकते हैं, भारतीय रेलवे का रेलवे भर्ती बोर्ड या आरआरबी फरवरी के मध्य में आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा के परिणाम जारी करेगा। जी हाँ, एक अधिकारी ने इस बात की सूचना दी है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे रेलवे बोर्ड के अधिकारियों द्वारा यहाँ पे सूचित किया गया है कि आपका जो रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा फरवरी के मध्य में, यानी कि 13 फरवरी 2019 तक आपका रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट जारी हो सकता है। और इसकी जानकारी आपको एक बार फिर से सबसे पहले मिल जाएगी sarkari-exam.com से। और दोस्तों, आपको बता दें, आपका रिजल्ट चेक करने के लिए लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से डायरेक्ट जाकर के भी पल पल की अपडेट चेक कर सकते अपने रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट की। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आती है, अच्छी लगती है, तो सभी दोस्तों तक शेयर करके इस जानकारी को पहुंचा दें, और एक काम कर दें कि इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दें, ताकि रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट से जुड़ी हर टॉपिक की अपडेट आपको मिल सके सबसे पहले। और इसी के साथ ही दोस्तों, अपने सरकारी नौकरी के सपने को पूरा करने के लिए अटेंड करना ना भूलें डेली करंट अफेयर क्विज सरकारी एग्जाम यूट्यूब चैनल पे डेली 1 बजे मंडे टू सैटरडे। जी हाँ, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई जानकारी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।